क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि जब भी आसमान में देखो तो छींक आ जाती है? अगर ऐसा है तो आप दुनिया के लगभग 10 से 35% लोगों में आती हो। आमतौर पर छींक तब आती है जब नाक में कुछ धूल या एलर्जिक चीज चली जाए, बट जब आप अचानक तेज लाइट जैसे सन या स्काई की ओर देखते हैं तो आपकी आंखों को कंट्रोल करने वाली ऑप्टिक नर्व स्टिमुलेट हो जाती है और ये नर्व छींक को कंट्रोल करने वाली नर्व के काफी करीब होती है। कभी कभी ब्रेन भी कंफ्यूज हो जाता है और छींकने का सिग्नल भेज देता है, जिस वजह से छींक आती है, जिसे फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहते हैं और इसे एको सिंड्रोम भी कहा जाता है।